हेलो फ्रेंड, ये है सिलचर काचर आसाम नेशनल हाईवे पॉइंट। और बारिश से दोस्तों हमारा इस पॉइंट में सिटी का मेन रोड का ऊपर में पानी आ गया दोस्तों। ये गाड़ी तो जा रहा है दोस्तों, सीधा इधर से चले जाएंगे आप लोग सिलचर ISBT। और हम लोग जहाँ से ट्रेन ले रहे हैं दोस्तों, इधर से हम लोग सीधा चले जाएंगे सिलचर मेडिकल कॉलेज आसाम यूनिवर्सिटी। देखिए दोस्तों, बारिश से हमारा शहर का बहुत ही बुरा हाल हो चल रहा है। गाड़ी उड़ी चलने में बहुत ही दिक्कत आ रहा है दोस्तों। क्या हो गया दोस्तों, क्या दोस्तों, लॉन्ग वीडियो भी मिलेगा, देखिएगा पहले कैसा था और आज 2 दिन